जानवरों के बारे में अमेजिंग फैक्ट्स। और गाइस, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मैं ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए लेकर आता रहता हूँ। फैक्ट नंबर 1, एक गाय एक दिन में 8 घंटे खाती है, 8 घंटे उसी खाने को चबाती है और 8 घंटे तक सोती है। फैक्ट नंबर 2, भले ही शेर जंगल का राजा है लेकिन शेर बेवजह किसी हाथी और गैंडे से पंगा नहीं लेता। फैक्ट नंबर 3, ऊंट की 3 पलखें होती हैं ताकि वे रेगिस्तान में उड़ने वाली रेत से अपने आप को बचा सके। आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो और ऐसी और अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो।